ಅವಲ್ಲಿ ಬೇಕ್ ಸೈಡ್ ವಾಡೋದಾ ದಾಂದಿ ಮಾಡಲೆ ये आईफोन 7 प्लस मोबाइल इसका साउंड का मसला आ रहा है। आप लोग के सामने इंशाल्लाह गारंटी के साथ ठीक करते हैं। ये देखो अभी आवाज़ इसका चेक करो, आवाज़ आ रहा है या नहीं। आवाज़ चेक करो, साउंड पे जाओ। साउंड इधर से इस तरह नहीं। हाँ, माइक भी पहले चेक कर लो, माइक आ रहा है या नहीं। देखो ये वाला जो रेड वाला निशान होता है ना, ये ऑन नहीं होता जब तक अगर इसका पावर वो साउंड वाला इसी काम नहीं करते। फिर ये वाला रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन ऑन नहीं होता। ये तो एक मसला ये भी होता है, और दूसरा मसला इसमें ये आता है ना कि इसका साउंड भी नहीं चलता। देखो इसका साउंड भी नहीं चलता। दूसरा मसला इस तरह आपने चेक करना है, डायल पे जाना है और 112 मिला के आपने चेक करना है कि इधर स्पीकर शो हो रहा है या नहीं। देखो आप लोग के सामने इसका जो स्पीकर वाला साइन होता है ना, वो शो नहीं होता। ठीक है, जब इस तरह मसला मोबाइल में आता है तो इसका मतलब होता है कि इसका जो साउंड है इसी वो काम नहीं करते। ठीक है यार ये मोबाइल शॉर्ट हो गया। ये गोल शॉर्ट हुआ है। आलो फुल जो कहते हैं फुल। इस मोबाइल का जो बोर्ड होता है ना, वो दो तरह के होते हैं। एक होता है टॉप बोर्ड, जो ऊपर वाला साइड होता है ना, उसको हम बोलते हैं टॉप बोर्ड, जिस पे जेक वगैरह भी लगे होती है, जिस तरह स्टीप टर्मिनल वाले वगैरह लगे होते हैं। और इसका जो दूसरा साइड होता है ना, उसको हम बोलते हैं बॉटम बोर्ड, जिस पे मेमोरी और छोटे और ऐसी लगे होते हैं। ठीक है, आईफोन मोबाइल में। ठीक है, आप लोग के सामने इंशाल्लाह इजी होके आपको ये सलूशन बता रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप और इजी तरीके के साथ। ना आपने ऐसे ही चेंज करना है और ना कुछ और करना है। ठीक है, ये आपका मसला इंशाल्लाह अभी के अभी ठीक हो जाएगा और ज़्यादा खर्च भी इसमें नहीं आता। आपने इसके लिए हीट लगाना है 300 और एयर लगाना है आपने 40। अब बकर अभी आप बताओ, ये जो हमारे वाले कंटेंट वाले लोग हैं, सब्सक्राइबर लोग हैं, इसमें कौन सा वो साउंड वाला इसी होता है? अच्छा, ये इसकी वजह से नहीं आवाज़ भी नहीं आता और माइक भी नहीं चलता। अच्छा, ज़्यादातर लोग ये चेंज करते हैं, क्यों चेंज करते हैं? अच्छा, यानी ये लोग फालतू चेंज करते हैं, पैसे आपसे ज़्यादा ले रहे हैं। अच्छा, सिर्फ हिलाने और सारा काम आपका हो जाता है, चल जाएगा। अच्छा, इसको हीट कितना लगाना है? अच्छा, 380 और हियर आपने लगाना है 70। अच्छा, और आप ये ब्लू वाला पेस्ट इस्तेमाल करते हो? ये अच्छा पेस्ट है। अच्छा, ज़्यादातर लोग ये बिरोज़ा वगैरह इस्तेमाल करते हैं, सही नहीं होता। बस पे
मोबाइल कितने के जी नहीं पता प्राइस तो इजी अक्ल कार का सही है वीडियो से सही है। अब बकर ने इसको थोड़ा सा हिला के रिहाट किया और उसके बाद अब बकर कह रहे कि इसको आपने 2 से 3 मिनट रखना है, ठीक है, ताकि ठंडा हो जाए। उसके बाद हमने चेक करना है कि हमारा काम ओके हो गया या इसी चेंज करवाने वाला है, ठीक है। आप लोग के सामने इंशाल्लाह हो जाएगा। अच्छा, ये भी फिर इसके बाद फिर आपने बैटरी भी वाली टर्मिनल भी चेक करना है कि स्टार्ट तो नहीं हुआ मोबाइल, इस तरह। अच्छा ठीक है, बिल्कुल ओके। आप लोग के सामने कोई शॉर्टेज वगैरह नहीं आए इसमें, ओके ओके बिल्कुल। इसको अभी ठंडा करते हैं ना, उसके बाद फिर चेक कर लेते हैं कि हमारा काम ओके हो गया या नहीं। बोर्ड भी लोग को चेक कराओ, ये नहीं कहे कि इसका बोर्ड चेंज करके आप लोगों ने लगाया है। देखो वही बोर्ड है जो आपने अभी काम कराया इस पर। चेक करवाया था ये मेरे काम ही चेक करवाया क्योंकि मेरी सर्विस क्यों नहीं आ रही। ये चार्जिंग है सुबह में जैसे मालिक पे जो है क्या शॉर्ट है हाँ उसका शॉर्ट उसमें तो बड़ा कुछ लगा दिया। मेरे पास मेरे पैसे नहीं, तेरे पैसे होते तो यार يروح وجه فلاش غاية كلامي इसका बकर पहले माइक चेक करो, माइक चल रहा है, माइक का ऑप्शन आ रहा है या नहीं आ रहा। देखो आप लोग के सामने ये अभी माइक चल रहा है। माइक का मसला हल हो गया, उसके बाद हमने स्पीकर चेक करना है कि स्पीकर भी चलता है हमारा या नहीं, ठीक है, क्योंकि अभी हमारे पास इसमें सिम मौजूद नहीं। हमें इसको इमरजेंसी के साथ चेक करते हैं कि स्पीकर का साइन आता है या नहीं। देखो आप लोग के सामने आवाज़ तेज़ भी होता है और स्लो भी होता है। हाँ, हमारा मसला माशाल्लाह 100% हल हो गया और आसान तरीके के साथ। ये वीडियो हमने कोई पैक वगैरह नहीं बनाया आप लोग के सामने।